वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। कारी साहब मैं ना गल करनी अपने बेटे के बारे में। जी आप कौन और कहाँ से कॉल कर रही हैं? मेरा नाम नसीम है। नसीम? हाँ जी नसीम। नसीम कहाँ से कॉल कर रही हैं? लंदन से। लंदन से। जी किसके बारे में? बेटे के बारे में? हाँ जी बेटे के बारे में। बेटे की उम्र कितनी है? 28 साल। और वज़न कितना है? वजन का तो मैंने नहीं पता। अच्छा अच्छा जी उन्होंने ना 10-12 साल हो गए। खांसी खांसी नहीं होती जाती है। रिसीवर को थोड़ा मुंह से दूर करें ना, आपकी आवाज़ ख़राब हो रही है। 10-12 साल से खांसी है? खांसी आती 10-12 साल हो गई। खांसी खुश्क है या बलगमी है? नहीं सुक्की है जी। खुश्क खांसी है, ठीक है। हाँ जी। अच्छा तो अभी 10-12 साल से खांसी है? हाँ। तो रात में ज़्यादा होती है, दिन में ज़्यादा होती है? दिने भी मतलब काफी होंगी है, रात में भी सुते पैन शुरू हो जाती है। दिने तो हटती नहीं ना। चले मैं जिक्र करता हूँ। इनको शुगर तो नहीं है? हाँ जी नहीं। ठीक है। मैं और ब्लड प्रेशर कैसा रहता है इनका? मैं दूसरे के बारे में करनी गल। ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल करने का, जज़ाकुमुल्लाह खैर। बहन नसीम है लंदन से, इनके बेटे के बारे में कह रही थी। 28 साल उसकी उम्र है और इसका वज़न का पता नहीं। 10-12 साल से इसको खुश्क खांसी है और बहुत ज़्यादा परेशानी है। देखिए बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। खुश्क खांसी का बेहतरीन इलाज, सबसे सादा इलाज वो ये है कि आप क्या करें, इनको आपने अगर ये चाय पीते हैं, अगर ये दूध पीते हैं तो उसके अंदर आप 1 चम्मच जैतून का तेल डालकर उनको पिलाना शुरू कर दें, इनकी खांसी ख़त्म। दूसरा काम ये करें कि आप सुबह और शाम 2 टाइम आप इनको कलौंजी का तेल 1 चम्मच, ये सांस के मरीज़ों के लिए, गले के जिनके गले ख़राब रहते हैं, जिनको थायराइड है, ये सब के लिए ये नुस्खा बहुत मुफीद है। नोट कर लें, कलौंजी 1 चम्मच, कलौंजी का तेल 1 चम्मच, सरसों और शहद 1 चम्मच, अदरक का जूस 1 चम्मच। कलौंजी, शहद और अदरक का जूस 1-1 चम्मच लेकर सुबह नहार मुँह इसको 1 चम्मच इसको इस्तेमाल करें, तीनों को मिलाकर, और रात को सोते वक्त इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह खांसी जो है वो दूर भाग जाएगी। चाहे बलगमी हो चाहे खुश्क हो, इंशाअल्लाह खांसी करीब नहीं आएगी इंशाअल्लाह। और अगर खांसी फिर भी ज़्यादा है तो दिन में क्या करें, अपने पास शहद और काली मिर्ची ग्राइंड करके इन दोनों को मिक्स करके रखें, दोनों को बार बार चाटें। इंशाअल्लाह खांसी भी ख़त्म हो जाएगी और इंशाअल्लाह आपकी जो तकलीफ़ हो रही है उससे कमज़ोरी भी इंशाअल्लाह उससे कवर हो जाएगी।